दोस्तों, आपका स्वागत है मोबाइल टेक्नोलॉजी में। और ये है आईटेल का 5040। इसमें हम डालेंगे चार्जिंग जैक। तो आपको दिखाते हैं किस प्रकार से चार्जिंग जैक पड़ता है। सबसे पहले हम इसको खोलेंगे, देखते हैं। देखिए दोस्तों, इस प्रकार से इसको खोल लेंगे। देखिए, इसमें प्रिंट भी नहीं अंदर तक। अभी आपको दिखाते हैं। सबसे पहले हम इसका ये पत्ता हटाएंगे, क्योंकि मशीन चलाते वक्त ये जल जाता है। पत्ता ऑलरेडी पहले कटा पिटा है। इसको हमने रिमूव कर दिया है। जैक टूटा हुआ है, फिर भी हम इसको मशीन से निकालते हैं। इसमें हीटिंग पावर हमारी 450 है। एयर 3 पर रखी है। देख सकते हैं आप, इसमें एक भी प्रिंट नहीं है। अब हमें इसके प्रिंट बनाने पड़ेंगे। इसको हम क्लीन करते हैं। देखिए दोस्तों, एक भी प्रिंट नहीं है। देखिए दोस्तों, इस प्रकार से अब इसको बैक साइड से हीट दी जाएगी, ताकि जैक लग पाए। देखिए दोस्तों, हमारा जैक लग चुका है। और बस हमको थोड़ी सी पीछे सोल्डरिंग करनी है। तो ये राम राम आला बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया काम कर रहा भाई। तो बने रहो बने रहो। जैसा कि दोस्तों मैंने बताया था कि इसमें प्रिंट नहीं थे,
अब मैं इसका एक जंपर लगा के प्रिंट दे रहा हूँ। प्रिंट बिल्कुल भी नहीं थे इसमें। ये मैं पॉजिटिव का इसमें जंपर दे रहा हूँ। देखिए दोस्तों, ये मैंने 2 जंपर लगा दिए हैं यहाँ पर, एक पॉजिटिव का और यहाँ पर ग्राउंड का। इसमें एक भी प्रिंट नहीं था। अब यहाँ से हम देखते हैं कि चार्जिंग सप्लाई स्टार्ट हुई है या नहीं। देखिए फ्रेंड, इसमें चार्जिंग आ चुकी है। बैटरी डीप में है, इस वजह से थोड़ा लेट कर रहा है। कोई नहीं, बैटरी में कोई दिक्कत है, दूसरी बैटरी से एक बार चेक कर लेते हैं। नोकिया की बैटरी है। देखिए दोस्तों, चार्जिंग आ चुकी है। डन।